हाय फ्रेंड्स, गाड़ी आज हमारे पास महिंद्रा की थार है और बेसिकली ये जो है प्रॉब्लम क्या कर रही है मैं आपको ये दिखाता हूँ। और डीपीएफ डोजिंग मॉल फंक्शन का फॉल्ट कोड आ रहा है और ये मैं इग्निशन को ऑन किया तो अभी आप देखोगे तो ये डीपीएफ डोजिंग मॉल फंक्शन अभी दिखाएगा। देखना भी थोड़ा सा वेट करेंगे तो अभी तो बट नहीं दिखा रहा, लेकिन ये जिसमें प्रॉब्लम ये लाइट जो है आती ये आ गया डीपीएफ डोजिंग मॉल फंक्शन। और डीटीसी में आपको दिखाता हूँ। डीटीसी बन रहा है डीपीएफ टैंक लेवल लो और एससीआर इंस्ट्रूमेंट का बन रहा है 1 2 3 सब बन रहा है। और 800-700 किलोमीटर के बाद ये चलना गाड़ी बंद हो जाएगी। और बेसिकली हमने एक बार रिसेट किया तो ये 50 किलोमीटर पे आ गई, बट हमारा जो है 50 किलोमीटर जाने के बाद भी गाड़ी ये जो है बंद हो जाएगी। तो हमने डायग्नोसिस किया है तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ फॉल्ट किधर है। ले आ जरा फेविक्विक ले आओ। तो सबसे पहले हम चेक क्या करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। फ्यूज़ वगैरह हमने सारा कुछ चेक कर लिया है। और ये जो डीपीएफ की पाइप है यूरिया की, आ जाओ जी इधर। ये जो है यहाँ पे यूरिया नहीं आ रहा है। स्टार्ट करने के बाद यहाँ यूरिया आनी चाहिए, थोड़ा थोड़ा इस आती है तो डोज ये जो इंजेक्टर होता है ये स्प्रे करता है, राइट। तो इस पे नहीं आ रहा है और प्रॉब्लम, चलते हैं प्रॉब्लम की ओर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, टैंक के पीछे चलते हैं, यूरिया आ क्यों नहीं रही उस पर बात करेंगे। तो आ गया मैं नीचे, राइट। और एक्चुअल में पूरा फॉल्ट मैं फाइन करने के लिए दिखाऊंगा कि ये जो है ये पाइप जो है ये टूट चुकी है। यहाँ से देखो तो आप, ये पाइप जो है टूट गई है और टूटने के रीजन से ये जो है इसका यूरिया जो है ये पूरा यूरिया जो है टैंक से बाहर बह गया है। तो फॉल्ट इसका ये था। अब इसके लिए करना भी क्या पड़ेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये जो है टैंक जो है ये टैंक या तो आप नीचे पूरा ले आओ, राइट। और दूसरा इसका जो है अलग से मोटर नहीं पड़ता है, इसका टैंक जो है ये पूरा पड़ेगा, रिप्लेस होगा। समथिंग होगा 8-10 हज़ार के आसपास तो होगा ही अराउंड, मुझे रेट कंफर्म नहीं पता है। तो इस चीज़ को हम क्या करेंगे, एक बार फेविक्विक से लगा के इसका मैं जुगाड़ करता हूँ, राइट। जुगाड़ बोले तो इसको मैं रिपेयर करूँगा चलने के लिए कि मतलब चल जाए। बाकी तो इसको मंगाना पड़ेगा ऑर्डर पे, आएगा ऐसा तो नहीं तुरंत मिल जाएगा। तो इस गाड़ी में फॉल्ट ये है और इसको मैं, ये लॉक है इसको निकालता हूँ तो उसके बाद आपको दिखाता हूँ। हमने इससे निकाल लिया है और निकालने के बाद ये जो है इसको मैं करता हूँ, लगाता हूँ। तो इसको मैं पैक करता हूँ, उसके बाद आपको फॉल्ट भी दिखाऊँगा। लिया जरा आओ, लियो, इसको इतने में काम नहीं चलेगा। तो इसको मैं फाइन करता हूँ उसके बाद का आपको दिखाता हूँ। सो फ्रेंड्स, इसको मैंने जो है कर दिया फिक्स और अभी आप देख सकते हो इसको मैं फिक्स कर दिया हूँ और जो बेहतरीन बना देंगे अगर। लेकिन ये क्या है फ्रेंड्स, ज़्यादा दिन चलेगा नहीं, ये तो हमें भी मालूम है आपको मालूम है, लेकिन कर क्या सकते हैं इसमें, इतनी जल्दी तो मिलेगा नहीं। तो इसलिए मैं इसमें करता हूँ वो करता हूँ रिपेयर करने की कोशिश करता हूँ, फुल करूँगा। और उसके बाद आपको यूरिया डालूंगा इसमें पूरा समथिंग 8-10 लीटर यूरिया डालूंगा। उसके बाद इसको रीसेट वगैरह सारा कुछ करके रूटीन टेस्ट करके तब ये गाड़ी जा सकती है। तो उसके लिए पूरा वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ और वीडियो पसंद आए तो शेयर वेयर जरूर करिएगा। सो फ्रेंड्स, अपना काम हो चुका है, सारा कुछ फाइनली मैंने फिक्स कर दिया है और ऐसा कोई चीज़ नहीं बचा रहा है। कपलर दोनों पाइप हम सब कुछ लगा दिया। अब इसमें क्या करना पड़ेगा, डालना पड़ेगा भी यूरिया। तो यूरिया क्योंकि पूरा बह गया था तो उसके लिए हम मंगाता हूँ। और उससे पहले हम, इग्निशन मेरा ऑन है और उससे पहले हम क्योंकि कपलर वगैरह सब निकालें तो क्लियर फॉल्ट कोड करूँगा। 1 मिनट के लिए ऑफ बोलता है, उसके बाद हम इग्निशन को करते हैं ऑफ। ऑफ कर दिए उसके बाद मैं इसमें यूरिया डलाता हूँ। चलो जी यूरिया लेकर आओ। सो फ्रेंड्स, ये हमारा DF मैक्स मैक्लीन लिखा है तो इसमें ये जो है DF का वो भी बना हुआ है। ये डीजल इधर ही पड़ता है तो इसको मैं खोलता हूँ और इसमें डालूंगा यूरिया। भाई साहब हमारा आ गया यूरिया जो कि महिंद्रा कंपनी का है। और इसको पाइप मत लगाओ, वो पीस लगाओ, डालो डालो सीधा, देसी जुगाड़ करने का, जल्दी होने का। और इसको डालता हूँ और मेरा नखून भी फट गया है। तो ऐसा कुछ सिस्टम बना दिया है डालने के लिए। और डालो जी, इसमें पूरा डाल लेता हूँ उसके बाद। सो फ्रेंड्स, इसको मैं टाइट कराता हूँ, चलता हूँ, इग्निशन स्विच को करता हूँ ऑन और उसके बाद देखता हूँ लीकेज वगैरह कुछ तो नहीं। चाबी लिया जरा भाई, एकदम लाइव वीडियो बनाएंगे। और इग्निशन को स्विच डाला, चाबी ऑन कर दिया, इग्निशन ऑन है जी कुछ। और अभी आप देख सकते हो
किसी प्रकार की कोई लीकेज वगैरह कुछ नहीं है। तो सब कुछ बेहतरीन कर दिया। अब स्टार्ट करके चेक करने के बाद ही इसको मैं कवर लगाता हूँ। तो चलेंगे डिवाइस के ऊपर। और अभी भी बता रहा क्योंकि इंजन विल स्टार्ट यार ये बात सही कहा गुरु, जाना था ये यूरिया 2-3 दिन से पीछे गिरा था। और उसके बाद इग्निशन ऑन, नहीं दे पाया। उसके बाद फिर ऑन करेंगे रीड। तो अभी मेरा जो है वो हट चुका है। तो एक बार हमें स्पेशल फंक्शन रीसेट मारना पड़ेगा। डीपीएफ पार्ट रीसेट, ओके सक्सेसफुली। SCR रीसेट सब करना पड़ेगा फ्रेंड्स, क्योंकि काम होने के बाद PS6 में ये प्रॉब्लम है। सो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हो 50 था और 50-80 आ गया, 580 बोले तो। और उसके लिए हमें एक बार रीसेट करना पड़ेगा। 50 किलोमीटर का इसका ट्रायल लेना पड़ेगा, तब जाके जो है पूरा हट जाएगा। तो मैं करता हूँ, एक बार और दिखा देता हूँ। तो ठीक है, तो 1 मिनट के लिए ऑफ बोल रहा है, जो कि फेल हो जा रहा है। इसके लिए हमें इग्निशन ऑफ और करता हूँ रीड। क्लियर DTC 1 मिनट ऑफ कंप्लीट हो गया। और करता हूँ ऑफ। आगे आगे कहाँ बता देना, एक बार देख लो जरा, नहीं तो पहले ट्रायल मार। इधर हो गए, इधर ट्रायल मारना पड़ेगा तब जाएगा।